this topic that is about the gametogenesis. Or you know good way that what is the gametogenesis? Gametogenesis is the formation of gamete. Formation of gamete is called gametogenesis. Male gamete, that is the sperm, and female gamete, that is the ova, egg. So today we will take the knowledge about the gametogenesis of male. Okay, this is what is the step and how will formation happen of male gamete, this means sperm. Okay, first, that is the gametogenesis consists three phases. First phase, that is the multiplication phase. Second, that is the growth phase. And third, that is the maturation phase. Okay, multiplication phase, that is also called mitosis phase. And maturation phase, that is also called meiosis phase. And maturation, that is happening two steps. Maturation first and maturation second. This means meiosis first and meiosis second. Okay. Where multiplication happen? Where how will growth happen? How will maturation happen? And after the maturation, what is the formation happen? Today, now we will see. First, that is the, you know that formation of gamete, that is happening in seminiferous tubules. Okay, production of sperms, that is happening in seminiferous tubules. And in the seminiferous tubules, in the wall of the seminiferous tubules, cuboidal germ cells present. This means germinal epithelium present. This means cells of cuboidal epithelium, that is the primordial germ cells. Okay, and that is the diploid. Primordial germ cells, that is the diploid. Primordial germ cells, in the primordial germ cells, this means this is the multiplication phase of the primordial germ cells. Multiplication happen and that is converted into spermatogonia. This means in the primordial germ cells, mitosis happen. This means multiplication happen and that convert in the spermatogonia. Okay, that is the diploid. Okay, this is primordial germ cells jo hai yahan pe. Primordial germ cells mein multiplication hota hai, jise hum log mitosis kehte hain. Multiplication hone ke baad primordial germ cells jo hai spermatogonia ka formation karta hai. Primordial germ cells jo diploid hota hai aur spermatogonia bhi diploid hota hai. After that spermatogonia bhi do phases mein hota hai. जिसमें से स्पर्माटोगोनिया का ग्रोथ जो है वो टू फेज में होता है. ओके, फर्स्ट दैट इज द टाइप वन एंड सेकेंड दैट इज द टाइप बी. स्पर्माटोगोनिया में ग्रोथ होता है तो टू फेजेज में होता है, टाइप ए और टाइप बी. टाइप ए में मल्टीप्लीकेशन होता है, दिस मीन्स मिटोसिस होता है और ए स्पर्माटोगोनिया में कन्वर्ट कर जाता है. दिस मीन्स टाइप इज दैट इज द रिस्पॉन्सिबल फॉर इंक्रीज द नंबर ऑफ स्पर्माटोगोनिया. एंड टाइप बी जो होता है इसमें ग्रोथ होता है और टाइप बी में जब ग्रोथ होता है तो ये प्राइमरी स्पर्माटोसाइट का फॉर्मेशन करता है और प्राइमरी स्पर्माटोसाइट भी डिप्लॉयड होता है. After that, primary spermatocyte में reduction division होता है और इसमें भी ये maturation phase है. जब primary spermatocyte, यहाँ पे type B जो है, type B ही primary spermatocyte कहा जाता है. लेकिन matters this, type B में जब growth होता है, उसी type B को primary spermatocyte कहते हैं. और प्राइमरी स्पर्माटोसाइट डिप्लॉयड होता है और इसमें जो है अब मैचुरेशन होता है. प्राइमरी स्पर्माटोसाइट में मैचुरेशन होता है, दिस इज मैचुरेशन फर्स्ट. ओके, मैचुरेशन फर्स्ट होता है और यहाँ पे रिडक्शन डिवीजन होता है और ये बनाता है सेकेंडरी स्पर्माटोसाइट.
सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो हैप्लॉयड होगा, क्योंकि यहाँ पे होता है रिडक्शनल डिविजन, और आफ्टर दैट सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट में मैचुरेशन सेकेंड होगा, जिसमें सिमियोसिस सेकेंड होगा, और वो फॉर्मेशन करेगा स्पर्मेटिड्स। ओके, ये जो है कंप्लीटली प्रोसेस है स्पर्मेटोजेनेसिस का। ओके, और यहाँ पे स्पर्मेटिड जो है, जो कि मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, फीमेल जेनाइटल ट्रैक्ट में जाने के लिए, फीमेल ट्राई में फीमेल की जेनाइटल ट्रैक्ट के फीमेल की इम्यूनिटी से अपने आप को प्रोटेक्ट करने के काबिल नहीं होता, तो यहाँ पे स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। स्पर्मेटिड में स्पर्मेटोजेनेसिस होता है और वो कन्वर्ट हो जाता है स्पर्म में, स्पर्म दैट इज कॉल्ड द मेल गैमेट। ओके, एंड दिस स्पर्म इज रिस्पॉन्सिबल टू फर्टिलाइज फ्रॉम द फीमेल गैमेट, ओवम, एग। ओके, अब देखिए यहाँ पे प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, वन प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो है वो इसमें रिडक्शन डिवीजन होता है, तो ये दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट का फॉर्मेशन करेगा, और दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो है, इच सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट टू स्पर्मेटिड का फॉर्मेशन करेगा, एंड इच स्पर्मेटिड जो है वो इच स्पर्म का फॉर्मेशन, वन स्पर्म का फॉर्मेशन करेगा। इस प्रकार से कंप्लीटली वन प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो है वो फोर स्पर्म का फॉर्मेशन करेगा। ओके, वन प्रीमोड वन प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से फोर स्पर्म का फॉर्मेशन होता है। ओके, अब देखिए कौन कौन से हार्मोन, एक बहुत ही निशेषी टॉपिक जो कि नीट एग्जाम में पूछे जाते हैं, रेगुलेशन ऑफ हार्मोन। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपको बता दें कि इस स्पर्मेटोजेनेसिस में जो कौन कौन से हार्मोन जो है रोल प्ले करते हैं, आफ्टर डैट हम जानेंगे कि कौन से हार्मोन कहाँ पर रोल प्ले करते हैं। तो अब जानिए कि थ्री हार्मोन्स, टेस्टोस्टेरोन, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और इनहिबिन हार्मोन जो है रोल को प्ले करते हैं। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है ये प्रीमोडियल जर्म सेल्स जो स्पर्मेटोगोनिया में कन्वर्ट होता है, जिसमें जो मल्टीप्लीकेशन फेज है प्रीमोडियल जर्म सेल्स का, मल्टीप्लीकेशन फेज, इसमें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। दिस मीन्स टेस्टोस्टेरोन हार्मोन दैट इनिशिएट स्पर्मेटोजेनेसिस, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन दैट इज कॉल्ड मेल सेक्स हार्मोन दैट इनिशिएट स्पर्मेटोजेनेसिस। ओके, that is second, that is the follicle stimulating hormone. Then follicle stimulating hormone, here you see that spermatid, यहाँ पे आप देखिए कि spermatid जो sperm में convert होता है, यहाँ पे follicle stimulating hormone जो है वो responsible होता है। okay, Sertoli cells जो होते हैं, जो कि seminiferous tubules में पाया जाता है, उस सर्टोली सेल्स पर फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन के रिसेप्टर पाए जाते हैं, और फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन के रिसेप्टर जो सर्टोली सेल्स पर होते हैं वो फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन को अटैच करते हैं, और इस स्पर्मेटिड में कुछ चेंजेज लाकर स्पर्म का फॉर्मेशन करते हैं। और थर्ड दैट इज द इनहिबिन हार्मोन, इनहिबिन हार्मोन जो है ओ स्पर्म का काउंट जो है जब ज़्यादा हो जाता है तो उसको कम करने के लिए इनहिबिन जो है वो सर्टोली सेल्स जो है इनहिबिन का फॉर्मेशन करता है। जब स्पर्म का काउंट ज़्यादा हो जाता है तब इनहिबिन जो है सर्टोली सेल्स प्रोड्यूस करता है उस स्पर्म की काउंट को डिक्रीज करने के लिए। अगर आप फाइनली समझना चाहते हैं तो स्पर्मेटिड को स्पर्म में जो कन्वर्ट करने का काम करता है वो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन करता है। ओके,
स्पर्माटिड का स्पर्म में कन्वर्ट होना डेट फेवर बाय फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन एंड अनफेवर बाय इनहिबिन हार्मोन्स। ओके, दिस मीन्स स्पर्माटिड के अमाउंट को जो बढ़ाता है वो है इनहिबिन, स्पर्म के अमाउंट को जो बढ़ाता है वो है फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, क्योंकि फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है स्पर्माटिड को स्पर्म में कन्वर्ट कर देता है। जब स्पर्माटिड स्पर्म में कन्वर्ट हो जाएगा तो स्पर्म का नंबर बढ़ेगा, स्पर्माटिड का नंबर घटेगा। तो स्पर्म के नंबर को बढ़ाने के लिए, स्पर्माटिड्स के नंबर को घटाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। उसके एंटागोनिस्टिक इनहिबिन जो है वो स्पर्म के नंबर को घटाएगा और स्पर्माटिड के नंबर को बढ़ाएगा। ओके, ये इनहिबिन कब सीक्रेट होता है? जब स्पर्म का काउंट, स्पर्म का नंबर बढ़ जाता है, जितना जरूरत है उससे ज्यादा हो जाता है, तब यहाँ पे सर्टोली सेल जो है सेमिनिफेरस ट्यूब्स में पाया जाता है वो इनहिबिन को सीक्रेट करता है, जो कि स्पर्माटिड को स्पर्म में कन्वर्ट होने से रोकता है। ओके, अब देखिए टेस्टोस्टेरोन का सोर्स जो आप जानते हैं कि लैडिक सेल्स होता है, जिसे हम लोग इंटरस्टिशियल सेल्स भी कहते हैं, और फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो सीक्रेट होता है, फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन दैट इज द एंट्रियल पिट्यूटरी से फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का सिंथेसिस होता है, और इनहिबिन का सिक्रेशन जो है वो सर्टोली सेल से होता है, जिसमें सर्टोली सेल्स दैट प्रोड्यूस इनहिबिन्स। ओके, तो किस प्रकार से कंप्लीटली स्पर्म का फॉर्मेशन हुआ आप जान गए। नेक्स्ट चैप्टर में हम लोग स्पर्म का फिगर्स देखेंगे बहुत सारे।